हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं बाबूराम फार्मेसी असिस्टेंट, आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। जैसे कि दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे बीना ड्रिल कप फार्मूला के बारे में कि इसका प्रयोग क्या है और इससे हमें लाभ क्या है। जैसे कि दोस्तों, इसका प्रयोग एलर्जी के लक्षणों को कम करने में किया जाता है, जैसे खांसी आना और छींकना, नाक का बहना और आंखों से पानी आना और गला जाम हो। इन स्थितियों में इसका प्रयोग किया जाता है और ये बहुत अच्छा काम करता है। जैसे इसका प्रयोग क्या है और कैसे लेना है, तो दोस्तों अडल्ट को लेना है तो 10 ml सुबह शाम, और ज़्यादा हमें दिक्कत है तो 3 बार भी ले सकते हैं। और लास्ट में हम गर्म पानी भी पी सकते हैं। इससे हमें बहुत अच्छा फ़ायदा करता है और अच्छा हमें रिलीफ मिलता है। और ये हर केमिस्ट पे मिल जाएगा और ये एक DR के नाम से आता है और ये हमारे पास है बीना ड्रिल कप फार्मूला। और एक गला जाम के लिए भी आता है। अब इस टाइम प्रेजेंट टाइम में 3 सिरप चल रहे हैं और ये बहुत फेमस दवा है और बहुत अच्छा काम करता है और ये हर जगह मिल जाएगा, हर स्टेटों में। तो दोस्तों, आपको भी ऐसी कोई समस्या है, खांसी से परेशान हैं, तो आप भी इसे प्रयोग करें और लाभ पाएँ। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।